अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। मेरी दुआ है कि आप लोग खुश रहें, अच्छा पकाएं, अच्छा खाएं और अच्छा खिलाएं। आज मैं गले ख़राब और खांसी के लिए बहुत ज़बरदस्त और कारआमद रेमेडी लेकर हाजिर हुई हूँ। जिन लोगों को गला ख़राब रहता है, खांसी रहती है, बच्चों को, बड़ों को, उनके लिए बहुत ही मुफीद रेमेडी है। तो चलिए चलते हैं बनाने के लिए। आजकल मौसम ख़राब चल रहा है, मौसम बदल रहा है, चेंज हो रहा है, तो बच्चों बड़ों सबका गला ख़राब हो रहा है, खांसी हो रही है, गले में दर्द, सूजन और खराशें पड़ जाती हैं। तो उसके लिए मैं बहुत ही यूज़फुल रेसिपी लेकर आप लोगों के लिए आई हूँ और बहुत ज़बरदस्त रेमेडी है ये। इसको आप ट्राई करेंगे तो आप खुद फ़र्क महसूस करेंगे। और घर में मौजूद बिल्कुल जो है आसान स्पाइसेस के साथ ये मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। तो चलें इसको बनाने के लिए मैं आपको बताती हूँ कि हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए होंगी। इसके लिए सबसे पहले हम लेंगे 2 कप पानी। ये हमने 2 कप पानी लेना है और हमने इसको इतना पकाना है कि ये 1 कप रह जाए। और हम लेंगे इसके लिए, देखें, 3 से 4 छोटे दालचीनी के टुकड़े। हाफ़ टी स्पून मैंने लिया हल्दी। हल्दी क्योंकि एंटीबायोटिक होती है, तो इससे जो है गले की सूजन, सोजिश सब जो है वो बहुत अच्छे से आराम आ जाता है। और इसका तरीका भी मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से लेना है। ये मैंने लिया है हाफ़ टी स्पून नमक। और ये मैंने लिया है, आप देख सकते हैं, कलौंजी। कलौंजी हमने लेनी है 1 टीस्पून। कलौंजी में तो वैसे भी सुन्नत है कि हर बीमारी का इलाज है, मौत के अलावा। और एक इसमें और स्पाइस जाएगा, वो है कि अदरक। अदरक लेंगे, अदरक को मैं बारीक बारीक काट लेती हूँ। तकरीबन 1 से 1.5 इंच का टुकड़ा आप अदरक लेंगे, वो मैं काट रही हूँ। ये मैं आपको दिखाती हूँ, अदरक मैं इस तरह से काट रही हूँ। ये देखें, ये हमने अदरक ली है थोड़ी सी इस तरह। ठीक है, अब हम इसको पकाएंगे चूल्हे पे। और इसको हम इतना पकाएंगे, मैं आपको बता रही हूँ कि देखिए 2 कप ये वाला पानी लेंगे और ये 1 कप रह जाए। तो चलिए अब इसको पकाते हैं। चलिए वीवर्स, बनाना स्टार्ट करते हैं। पानी ले लेंगे सबसे पहले, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये फ्लेम मैंने क्योंकि ऑन कर दिया था तो इसलिए पैन ज़्यादा गर्म हो गया था। अब 2 कप पानी ले लिया हमने। अब इसमें जाएगी कलौंजी, दालचीनी के टुकड़े, हल्दी, नमक और अदरक। इसको एक दफ़ा अच्छे से हिला के मिक्स कर देंगे। अब हम इसको मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। मीडियम फ्लेम पे हम इसको पकने देंगे ताकि तमाम चीज़ों का अच्छी तरह से अर्क निकल जाए और ये अच्छे से पक के जो ये कहवे की तरह से तैयार होगा। तो ये आप एक छोटे बच्चे, जवान और बूढ़े सबके लिए ये रेमेडी है। बहुत ही ज़बरदस्त सी रेमेडी है। मैं आप लोगों के लिए वो रेमेडीज़ लेकर आती हूँ जो मैं अपने घर में जो है इस्तेमाल कर चुकी होती हूँ, जिससे वाक़ई फ़ायदा होता है। तो आप जो है इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपके गले की जो भी बीमारियाँ होंगी, तकलीफ़ होगी, दर्द होगा, वो इंशाअल्लाह ज़रूर दूर हो जाएगा। और इसको इस्तेमाल इस तरीके से करना है, मैं आपको बताती हूँ। जब तक हमारा ये अर्क पक रहा है, कहवा बन रहा है, कि आपने इसको इतना गर्म लेना है कि मतलब नीम गर्म से थोड़ा ज़्यादा गर्म हो, जो गले में लगे। और बहुत ठंडा भी नहीं लेना, बहुत तेज़ गर्म भी नहीं लेना कि मुँह जल जाए। लगने वाला जो गर्म होता है उससे आपने इसके गरारे करने हैं और 3-4 सेब आपने पीना भी है इसको। इसको पीने से भी काफ़ी फ़ायदा होगा और इसको पीने से कोई नुकसान नहीं होगा आपको। और जो छोटे बच्चे होते हैं उनको आप 2-3 चम्मच ये पिलाएँ। उनका सब जो सीने की जकड़न होती है, जो सर्दी होती है, गला ख़राब, नज़ला और खाँसी ख़ास तौर पे, तो ये सब इससे आराम आ जाएगा इंशाअल्लाह। अब हम इसको तकरीबन 20 मिनट तक पकने देंगे, फिर मैं आपको दिखाती हूँ 20 मिनट के बाद। देखिए वीवर्स, 20 मिनट हो गए हैं और ये पक पक के 1 कप रह गया और इसमें बहुत अच्छा सा इस तमाम चीज़ों का अर्क निकल गया है, कलर चेंज हो गया, आप देख सकते हैं। इसका ये मतलब है कि सब चीज़ों का अर्क निकल गया है, पक के, और बहुत बेहतरीन सी रेमेडी हमारी तैयार है गले के दर्द के लिए, सूजिश के लिए। अब मैं इसको छान के कप में निकाल लूँगी और फिर मैं आपको बताती हूँ आगे। चलें वीवर्स, ये हमारी हर्बल रेमेडी तैयार है। देखें, अच्छा जी, जैसे कि मैंने आपको बताया है कि आपको इसको गरम गरारे करने हैं बड़ों को। चलें वीवर्स, अब आपने इसको बहुत ऐसा गरम जो है गरारे करने हैं, बड़ों के लिए बता रही हूँ कि इतने गरम से कि आपके गले में लगे और फिर आपने 2-3 सिप इसके पी लेने हैं। अच्छा, छोटे जो बच्चे होते हैं, जैसे शीखवार बच्चे हुए, उन्हें आप 1 से 2 चम्मच दे सकते हैं। जो 1 से 1.5 साल के बच्चे होते हैं, उनके लिए ये है कि उनको अगर इसका टेस्ट अच्छा ना लगे तो आप इसमें शहद शामिल करके उनको पिला सकते हैं, 2 से 3 चम्मच दिन में 3 टाइम। सही है, ये हमारी हर्बल रेमेडी है
और ये गले के हमारे तमाम बीमारी और खांसी, जो कि बच्चों को खांसी होती है, छोटे बच्चों को, वो कुछ खा नहीं पाते, दूध नहीं पी पाते, खांसते-खांसते वॉमिट कर देते हैं, उनके लिए बेहतरीन टोटका मैं लेकर आई हूँ ये रेमेडी। आप इसको ज़रूर ट्राई करें, मुझे कमेंट्स में बताएँ। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। फिर मिलूँगी आपसे एक अच्छी सी रेमेडी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।